बचपन में मेरे घर आया एक ऐसा जादुई दरवाजा जिसे खोलते ही लाइट अपने आप ऑन हो जाती और मुंह पे लगता एक ठंडी हवा का झोंका। लाइफ के कई साल तो ये समझने में निकल गए कि ये लाइट हमेशा ऑन रहती है या दरवाजा खुलने पे। लेकिन एक दिन मम्मी ने खोला इस दरवाजे के पीछे छुपा एक और छोटा सा सीक्रेट दरवाजा जिसमें थी ढेर सारी आइस। तो मैंने भी उठा लिया अपना फेवरेट बाउल और उसमें दूध चीनी घोल के पहुंचा दिया उस सीक्रेट दरवाजे के अंदर। कुछ घंटे बाद मिलने वाली वो आइसक्रीम दुनिया की सबसे टेस्टी आइसक्रीम लगती थी और आज का ये फ्रिज मैग्नेट बचपन की उसी आइसक्रीम के नाम।